The the Indian Indian Navy Navy once again foiled a piracy attempt off the east coast of Somalia. warship INS Sharda successfully rescued 11 Iranians and नेवीनसी Pakistani nationals. ये फैसला अल्लाह के हाथों में होता है इंसान के में नहीं होता। लेकिन अल्लाह ने भी आपको कुछ कहा है ना करने के लिए सत्तावन इस्लामी मुल्क देखिए आप 57 इस्लामी मुल्क तबाह हो जाएंगे अगर वो नहीं करेंगे पाकिस्तानियों का क्रू ना सिर्फ इंडियन नेवी का उनकी जान बचाने आरोप शुक्रिया अदा कर रहा है बल्कि इंडियन नेवी जिंदाबाद के नारे भी लगा रहा है वो मुस्लिम उम्मा दो मुस्लिम उम्मा ईरान और पाकिस्तान इनके लोगों को पकड़ा तीसरी मुस्लिम उम्मा सोमालिया वालों ने और छुड़ाया किसने भारत की आर्मी ने आई वॉन्ट टू सी पाकिस्तान के लीडर्स किस तरह से जवाब देते हैं डॉन में मैंने देखा एक आर्टिकल छपा था देखें जो उनको रेस्क्यू करेगा वो उन्हीं की तारीफ करेगा वो आपकी क्या मेरी तारीफ तो करने दे रहा। तो इंडिया ने उनको रेस्क्यू किया तो वो इंडिया को अप करेंगे पांच अगस्त 2019 को ये कहा है इंडिया ने कि हम अक्साई चीन भी वापस देंगे वो लद्दाख भी हम उनसे वापस लेंगे वो जो कब्जा किया वो भी वापस लेंगे इस वक्त हाल ये कि बलुचिस्तान में आप हाल देख लें अपने इतनी शदीद जंग वहां पे जारी है शुरू हो चुकी है बाकायदा दो बदू जंग शुरू हो चुकी है ये और बात है कि इन सियासतदानों के नसीब में अल्लाह ने यह भी नहीं लिखा कि इस्लाम की रियासत पे बने इस मुल्क इस के के जंग अंदर शहीद होने वाले फौजियों पर ताजियत या मजम्मत कर सको उन्होंने बहुत अच्छा किया और उनका यह फर्ज था कि इंसान इंसानियत को उन्होंने ख्याल रखते हुए उन्होंने बहुत अच्छा किया जो उन्होंने मुसलमानों की जान बचाई ये मुस्लिम मुस्लिम उम्मा की बात करते रहते हैं ये ड्रामे रचाते रहते हैं जब मुश्किल वक्त आता है तो इंसानियत के नाम पे मदद भारतीय करते हैं नमस्कार दोस्तों रिसेंटली इंडियन नेवी लगातार अपने कैपेबिलिटीज पूरी दुनिया को दिखा रही है किस तरह से हमारी इंडियन नेवी रेड सी में और अरेबियन सी में नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बनकर उभर रही है और हर एक जहाज जो मुश्किल में इस वक्त दिखाई दे रही है उन सबको बचा रही है दोस्तों कल इसी तरह का एक कारनामा फिर हमारी इंडियन नेवी ने कर दिखाया इस बार बारी थी आई शारदा की सोमाली पायरेट्स ने दो दिन ऐसी एक शिप को बंदी बनाकर रखा हुआ था जिनमें ग्यारह ईरानी और आठ पाकिस्तान मौजूद थे जैसे ही उन्हें इमरजेंसी अलर्ट आए तभी हमारे आईएनएस शारदा ने मोर्चा संभाला उन सोमाली पायलट से उस शिप को और उनमें मौजूद क्रू मेंबर्स को बचाने के लिए पहुंच गए और हमेशा की तरह सोमाली पायलट्स हमारे इंडियन नेवी को देखते ही हक्के बिक्के रह गए और अपने हथियार डाल दिए जिसके बाद इंडियन नेवी ने उन सोमाली पायलट्स को बंदी बना करके ईरानी और पाकिस्तानी क्रू मेंबर्स को बचा लिया तो चलिए इसी पर आगे पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं कैसे भारत बगैर किसी धर्म की तकसीस के इंटरनेशनल लेवल पे भी कौमों की मदद करता है मुसलमान ये तो कहते हैं कि जी हम एक उम्मा हैं और ये भी शायद अरब मुसलमान नहीं कहते ये साउथ एशियन मुसलमानों को अरबों से जुड़ने का एक शौक है भई हम उम्मा हैं ईरान भी हमारा भाई अभी ईरान पाकिस्तान के इशू में अब वही साबित करने की कोशिश पाकिस्तान ज़्यादा और ईरान भी थोड़ा बहुत करता रहता है जी हम एक ही मुस्लिम ब्रदरहुड के लोग हैं एक ही उम्मा के लोग हैं वो उम्मा उम्मा कर रहे हैं अब इसी उम्मा के ईरानी कुछ थे आप देखेंगे स्क्रीन पे ईरानी कुछ वहाँ पर पकड़े गए इन शुमाली पायरेट्स के हाथों और पाकिस्तान पकड़े गए तो ये थर्टी सिक्स के करीब लोग जिनमें शायद उन्नीस पाकिस्तानी थे और सेवनटीन ईरानी थे तो ये यानी दो आ, दो मुसलमान देशों के आ, लोग यानी पाकिस्तान और ईरान के लोग शुमाली मुसलमानों के यानी शुमाली जो बदमाश पायरेट्स थे उनके हथे चढ़े उन उन शुमालियों ने उनको आ, अपने आ, पास रख लिया यगमाल बना लिया तो यानी वो मुस्लिम उम्मा, दो मुस्लिम उम्मा, ईरान और पाकिस्तान इनके लोगों को पकड़ा तीसरी मुस्लिम उम्मा सोमालिया वालों ने और छुड़ाया किसने सोमालिया के बदमाशों से इन दो मुस्लिम उम्मा के लोगों को भारत की आर्मी ने किस बेस पे इंसानियत की बेस पे उस बेस पे जिसकी बात इलियासी साहब करते हैं और ये तीनों मुसलमान जो कॉमें हैं और भी इनके साथ वाली कॉमें ये मुस्लिम मुस्लिम उम्मा की बात करते रहते हैं ये ड्रामे रचाते रहते हैं जब मुश्किल वक्त आता है तो इंसानियत के नाम पे मदद भारती करते हैं इंडियन नेवी का शुक्रिया अदा कर रहे हैं वो जो कू। इंडियन नेवी ने रेस्क्यू किया था अब वो इंडियन नेवी जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं और उनका शुक्रिया अदा कर रहे हैं क्या कहेंगे इस पर आप देखे ऐसे ह्यूमन उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है लोगो को रेस्क्यू किया है उन्होंने ये नहीं देखा की वो मुसलमान है या पाकिस्तानी है या इंडियन है ऐसे ह्यूमन बींग उनका बहुत अच्छा रिएक्शन है और हमें भी चाहिए कि हमें मदद करनी चाहिए एज पॉसिबल सर अब ये देखिए ना कि वो इंडियन नेवी जिंदाबाद कह रहे हैं तो ये सुनने के बाद कैसा लगा आपको देखे जो उनको रेस्क्यू करेगा वो उन्हीं की तारीफ करेगा वो आपकी क्या मेरी तारीफ तो करने दे रहा तो इंडिया ने उनको रेस्क्यू किया तो वो इंडिया को चेयर अप करेंगे अगर यही पाकिस्तान ने रेस्क्यू किया तो पाकिस्तान को चेयर अप करते ना, ना हमने सारी जिंदगी अपनी यूथ को अपने बच्चों को यही सिखाया यही बताया कि इंडिया हमारा दुश्मन मुल्क है लेकिन अब आप देखें कि इंडिया की जानिब से कोई दुश्मनी का एलिमेंट नजर नहीं आ रहा जिस तरह से उन्होंने 19 पाकिस्तानियों को रेस्क्यू किया बगैर सोचे समझे बगैर उनसे ये पूछे क्या उनका पात क्या है वो किस मुल्क से ताल्लुक रखते हैं उन्होंने उनको इस तरह से रेस्क्यू किया आपको नहीं लगता कि हमें भी अब तमाम गिले शिकवे भूल कर जो है इंडिया की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहिए देखिए ये तो पॉलिटिकल इशूज है की इंडिया पाकिस्तान का दुश्मन है पाकिस्तान इंडिया का दुश्मन है क्योंकि इंडिया की अवाम भी वही सोचती है जो हम लोग सोचते हैं ठीक है इंडिया वो वहाँ के लोग भी वही चीज़ें हम भी वही है देखे ये तो हम लोगों की ब्रेन वॉशिंग ऐसे कंट्री अगर पाकिस्तान के साथ तो पोलिटिकल इशूज हैं अगर वो इशूज हैं तो उसको हम ये नहीं कह सकते कि वो दुश्मन है ठीक है अगर हम उनके साथ अच्छे है अगर वो हमारे साथ अच्छा करते हैं तो हम भी उनके साथ डेफिनेटली अच्छा करेंगे ना हमारी गवर्नमेंट की जानिब से उन्हें एक बार भी शुक्रिया अदा नहीं किया गया आपको नहीं लगता हमारी गवर्नमेंट को उन्हें थैंक यू कहना चाहिए था जिस तरह उन्होंने जो है छत्तीस घंटों के अंदर अंदर रेस्क्यू रेस्क्यू ऑपरेशन किए हैं दो जहाजों को रेस्क्यू किया बगैर सोचे समझे एक फोन गे पुराना पॉलिटिकल क्वेश्चन हो गया तो करना चाहिए क्योंकि एक अच्छा किसी का शुक्रिया अदा करने से कोई बड़ा छोटा नहीं हो जाता पॉजिटिव मैसेज ही कन्वे होता है जी बिल्कुल लेकिन यही तो इश्यूज है पाकिस्तान और इंडिया की गवर्नमेंट में कि दोनों एक दूसरे को दुश्मन समझते हैं तो दुश्मन तो इंडिया वाले नहीं समझते होते हो तो हमारे उन्नीस पाकिस्तानियों को रेस्क्यू ना करते उन्होंने अपने एक क्रू को बचाया उन्होंने ये नहीं देखा की वो पाकिस्तानी है या इंडियन है यहाँ पे मैं एक मूवी कॉर्ड करूंगा टाइगर सिंधा है शायद आपने देखी हो उसमें भी वो इंडिया पाकिस्तानी नर्सेस ही होती है जिनको वो रेस्क्यू करते हैं ठीक है तो उनका पैगाम जिदा है कि ऐसे ह्यूमन बीइंग हम लोगों को सेव करेंगे आया कि वो इंडिया नहीं या पाकिस्तानी है